हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिक गुरुजी चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 2 वे स्विच टेस्ट लैब वायरिंग करेंगे। इस वायरिंग को करने के लिए फ्रेंड्स हम एक लेंगे 2 वे स्विच। 2 वे स्विच में 3 टर्मिनल होते हैं फ्रेंड्स, जैसे कि इसमें, और एक लेंगे हम 2 पिन सॉकेट, जो कि है 2 पिन सॉकेट में 2 टर्मिनल है। एक होता है इनपुट न्यूट्रल के लिए और दूसरा होता है इनपुट फेज के लिए। और एक लेंगे फ्रेंड्स हम बल्ब होल्डर। बल्ब होल्डर में 2 टर्मिनल होते हैं, एक होता है इनपुट न्यूट्रल के लिए और एक होता है इनपुट फेज के लिए। और अब कर लेते हैं फ्रेंड्स इसकी वायरिंग। तो पहले फ्रेंड्स हम एक रेड कलर की वायर लेंगे। इस वायर का एक एंड को हम ये जो 2 पिन सॉकेट है इसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर लेंगे। और इस वायर का दूसरे एंड को हम 2 वे स्विच के 3 टर्मिनल होते हैं, तो हम इसके नीचे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करेंगे फ्रेंड्स। नीचे का टर्मिनल जो कंपनी का लोगो होता है फ्रेंड्स, ब्रांडिंग होती है, उस साइड ऊपर का टर्मिनल होता है, यानी कि ये, और ये नीचे का ये सेंटर टर्मिनल। तो बीच नीचे के टर्मिनल पे इसको कनेक्ट कर देते हैं। और अब ले लेते हैं फ्रेंड्स हम एक वायर और। इस वायर का एक एंड को हम 2 पिन सॉकेट के ऊपर वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करेंगे। एक टर्मिनल पे हमने पहले से वायर कनेक्ट की हुई है, ये दूसरे टर्मिनल पे कनेक्ट कर लेते हैं। और इस वायर का दूसरा जो एंड है फ्रेंड्स, उसको हम बल्ब होल्डर ले लेते हैं। बल्ब होल्डर के फेज वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करेंगे, यानी कि 2 टर्मिनल है फिर बल्ब होल्डर में, कोई भी एक टर्मिनल पे हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और इस कैप को एक बार लगा लेते हैं फ्रेंड्स। और अब ले लेते हैं फ्रेंड्स हम ब्लू कलर की वायर, जो कि ये है। इस वायर का एक एंड को हम 2 वे स्विच के ऊपर के टर्मिनल पे कनेक्ट करेंगे फ्रेंड्स, ये यहां। और इस वायर का दूसरे एंड को हम 2 पिन सॉकेट के ऊपर वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, जहां बल्ब होल्डर के लिए हमने वायर कनेक्ट की है। तो ये फ्रेंड्स हमने जो ब्लू कलर की वायर इसमें कनेक्ट की है, ये बाईपास वायर है फ्रेंड्स, ये फेज को इधर से बाईपास कर देगी, तो इसलिए हमने इसमें ब्लू कलर की कलर कोडिंग दी है। और अब ले लेते हैं फ्रेंड्स हम इनपुट फेज और न्यूट्रल वाली वायर। इनपुट न्यूट्रल के लिए हम ब्लू कलर की वायर लेंगे फ्रेंड्स। इस वायर को हम बल्ब होल्डर के न्यूट्रल वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करेंगे। एक पे हमने फेज वाली वायर कनेक्ट की, जो रेड कलर की वायर है, और ये ब्लू कलर की वायर कनेक्ट कर रहे हैं हम न्यूट्रल के लिए, जो कि इसमें इनपुट न्यूट्रल आएगा। और अब फ्रेंड्स हम इसमें इनपुट फेज वाली वायर कनेक्ट करेंगे। इनपुट फेज के लिए हम ऑरेंज कलर की वायर का यूज करेंगे। इस वायर को हम 2 वे स्विच के बीच वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर लेंगे, सेंटर के टर्मिनल पे। तो ये फ्रेंड्स हमने 2 वे स्विच टेस्ट लैंप की वायरिंग कर ली है। जैसे कि फ्रेंड्स हम ये स्विच को ऑन करेंगे, इनपुट फेज यहां है, स्विच ऑन रहेगा तो इधर से हमारा फेज यहां जाएगा। और जब हम इसमें टेस्टिंग के लिए लूप लगाएंगे तो फ्रेंड्स यहां से हमारा टेस्टिंग लूप डालने के बाद ये बल्ब ग्लो करेगा। हमारा सर्किट अगर ओके रहेगा, टेस्ट लैंप से हम चेक करेंगे तो ये
यहाँ हम लूप लगा करके टेस्ट करेंगे तो ये हमारा बल्ब ग्लो करेगा। और जैसे हम टू वे स्विच को ऑफ कर देंगे फ्रेंड्स, तो ये क्या होगा उस टाइम पे, ये बाईपास हो जाएगा फ्रेंड्स, यानी कि बाईपास ग्लो करते रहेगा, डायरेक्ट हो जाएगा। तो इससे यही फायदा फ्रेंड्स कि हमको एक ही बल्ब से उसको हम सीरीज टेस्ट लैंप भी बना सकते हैं और डायरेक्ट ऑन भी रख सकते हैं। और अब हम इसको ऑन करके आपको दिखा देते हैं फ्रेंड्स। ऑन करने के लिए इसको हम सीधा कर लेते हैं। तो ये फ्रेंड्स हमने सर्किट को सीधा कर लिया है और अब हम इसमें बल्ब होल्डर में बल्ब को लगा लेते हैं। ये हम फ्रेंड्स टेस्ट लैंप पे फिलामेंट वाला बल्ब को यूज करेंगे। अगर हम एलईडी बल्ब लगा देंगे तो वो काम नहीं करेगा, इसलिए आप फिलामेंट का बल्ब का यूज कीजिए टेस्ट लैंप के लिए। और अब हम इसकी पावर को कर लेते हैं ऑन। पावर फ्रेंड्स हमने ऑन कर लिया और अभी ये स्विच ऑन है। तो इसमें ये अभी टेस्ट लैंप का काम करेंगे, यानी कि सीरीज टेस्ट लैंप का। इसको देखिए आप, ये 2 वायर लेते हैं, कोई भी हम इक्विपमेंट टेस्ट करते हैं तो 2 वायर सॉकेट में कनेक्ट करके आप सर्किट को चेक करते हैं। तो ये देखिए हमारा सर्किट पूरा होते ही, कंप्लीट होते ही ये बल्ब ग्लो करता है। तो ये अभी टेस्ट लैंप है और इसको अगर हम ऑफ कर देते हैं टू वे स्विच को तो ये परमानेंट ग्लो करते रहेगा। यहां से अगर हम इसको टच भी करेंगे फ्रेंड्स तो भी बल्ब को कोई फर्क नहीं पड़ेगा फ्रेंड्स, ये कंटिन्यू ग्लो करते रहेगा। और जैसे ही हम इसको ऑन करेंगे तो ये सीरीज टेस्ट लैंप बन गया फ्रेंड्स। तो ये देखिए इस वायरिंग से फ्रेंड्स हम एक ही बल्ब को हम कंटिन्यू ग्लो भी करके रख सकते हैं, जैसे कि ऐसे। और जब हम चाहे उस टाइम इसको सीरीज टेस्ट लैंप भी बना सकते हैं। यह भी टेस्ट लैंप का काम करेगा फ्रेंड्स। यह भी टेस्ट लैंप है फ्रेंड्स। और अगर हम इसको टेस्ट कर रहे हैं उस टाइम अचानक से अगर इसको ऑफ कर देते तो भी इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बल्ब हमारा कंटिन्यू ग्लो करने लग जाएगा। और इधर इस वायर को टच करेंगे तो ये कंटिन्यू ग्लो ही करते जाएगा। इसको ऑन करेंगे तब ये टेस्ट लैंप बन जाएगा। तो ओके फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर दबा दें। थैंक यू फ्रेंड्स।